हेलो दोस्तों, नीतीश पिजन में आप सभी का स्वागत है। आज सुबह जो हमने वीडियो डाली थी कबूतर उड़ाने की, उसमें से एक हमारा एक कबूतर खतंग कबूतर है जो आज बात से बुरी तरह से जख्मी होकर घर आया है। तो उसकी एक छोटी सी वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों, बाज ने बुरी तरह से जख्मी कर दिया है कबूतर को। फिर भी कबूतर जिंदा सही सलामत अपने घर पे वापस आया है। देखिए, शौक कीजिए दोस्तों, खतंग कबूतर है।